अज़हा को भरपूर तरीके से मनाने के लिए हर कोई अपने मनपसंद जानवरों की खरीदारी में मसरूफ़ है। अरकान पार्लियामेंट इस ईद पर कौन कौन से और कितने जानवरों की कुर्बानी का इरादा रखते हैं, आइए जानते हैं। ऊँट लेता हूँ 3-4 साल से, ज़रा ज़्यादा हो गया मसला गरीब को भी मिल जाता है, अपने को खाने के मिल जाता है। दुम्बे होते हैं, वो बड़ा जानवर भी होता है। गाय कर रहा हूँ क्योंकि बच्चों वगैरह का उसमें आ रहा है, और एक दुम्बा और एक बकरी। बकरा आ जाएगा, वो कोई कर भी लेगा। बच्चे कहते हैं नहीं गाय देनी चाहिए, सबका हिस्सा हो जाता है, लेकिन मैं अपना तो बकरा देती हूँ। इस वक्त हमने जो है वो 3 बकरे और एक जो है तकरीबन 1.5-2 लाख की ना बड़ी वो गाय वगैरह खरीदी है। हमारे इलाके बलूचिस्तान की रिवायत यह है कि वो कुर्बानी अक्सर व बेशतर हमेशा दुम्बे की करते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़ानदान मशहूर था, ऊँट का गोश्त सर्व करते थे जो उनके मेहमान होते थे, तो मैं तो उनकी उस पर अमल करूँगा। मैं एक बकरा लूँगा फैमिली के साथ जाके, जो हमेशा करता हूँ, और उसकी कुर्बानी दूँगा। मैं अपना कुर्बानी का जानवर सिर्फ दूर से देखती हूँ, कभी उसको ज़िबा होते वगैरह कभी भी नहीं देखा। बस ये नीयत होती है कि अल्लाह में उसको कबूल करे। जानवर बकरा होगा जी, बदकिस्मती से, क्योंकि बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी। अरकान पार्लियामेंट अपने इलाके की रवायत और इस्तात के मुताबिक जानवरों की खरीदारी कर रहे हैं। ताहम सबका यही पैगाम है कि कुर्बानी की तकसीम में गरीब और नादारों का भरपूर ख्याल रखा जाए। कैमरामैन फ़याज़ अहमद के साथ फातिमा अब्तुल, AWN न्यूज़, इस्लामाबाद।